कहाँ भूलोगे आप अशफाकुल्ला की कुर्बानी को, कहाँ भूलोगे आप सुभाष चंद्र बोस की कुर्बानी को, कहाँ भूलोगे आप राजगुरु की कुर्बानी को। अपनी जानें दी है, ये दिन देखने के लिए तो नहीं दिए थे। इबादतें करने के लिए हमें जिसको इबादत करनी है वो अपने घर में भी इबादत करता है, जिसको इबादत नहीं करनी होती उसके घर के चारों साइडों पे आप मसाजिद या मंदिर तामीर कर दो, उसने वहाँ भी नहीं करनी। वो सारे मुल्क में हो रही है, वो जम्मू कश्मीर में भी उसकी हो रही है। वो उतना ही कुपवाड़ा में काम हो रहा है जितना पुंछ में हो रहा है, जितना कठुआ में हो रहा है, उतना बारामूला में हो रहा है। ये पहले भी इतना ही होता था, आज को इसमें कोई नया चीज़, नई बदलाव नहीं दिखा। मुगल रोड पे क्या टनल बन गया, क्या नया क्या हुआ? नई सिर्फ डिलिमिटेशन कमीशन हुई है और उसके अलावा कुछ भी नहीं हुआ। इलेक्शन नहीं हुए, ना इलेक्शन हो रहे हैं, ना कहीं नियर फ्यूचर में इलेक्शन देख रहे हैं। देखिए, इलेक्शन किसको करवाना है ये सबको पता है, ये बीजेपी के लीडरशिप को भी पता है, ये तमाम पॉलिटिकल लीडर्स को भी पता है, ये तमाम एस्टेब्लिशमेंट को भी पता है। कहने को जो मर्जी कोई कुछ कहता है। आदाब नाज़रीन, आपका मेज़बान शहराज आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं द टाइपराइटर। इस वक्त जिस शख्सियत से आपको हम रूबरू करवाने जा रहे हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, फार्मर मिनिस्टर चौधरी जुल्फ़कार अली जी। जुल्फ़कार साहब, सबसे पहले वक्त देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया सर, आर्टिकल 370 को टूटे हुए 4 साल हो चुके हैं। किस तरह से आप देखते हो कि जम्मू कश्मीर में डेवलपमेंट हुई है क्या आर्टिकल 370 टूटने के बाद, या कुछ जम्मू कश्मीर का नक्शा बदला हुआ नज़र आता है? देखिए, डेवलपमेंट जो है एक कंटिन्यू प्रोसेस है और वो प्रोसेस जो है वो चलता रहता है। बेसिक चीज़ है जो लोगों की डिसएम्पावरमेंट है। 5 अगस्त 2019 को जो फैसला हुआ, उस फैसले की रूह से रियासत जम्मू कश्मीर को डाउनग्रेड किया गया, यूनियन टेरिटरी बनाया गया। जम्मू कश्मीर के जो अपनी सर्विसेज थी, जो जम्मू कश्मीर कैडर था इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज का, उस कैडर को ख़त्म कर दिया गया और उसको मर्ज कर दिया गया आर्गूमेंट कैडर में। और उसके बाद आज 9 साल हो रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में कोई इलेक्शन नहीं, लोगों की चुनी हुई सरकार नहीं। और जब लोगों की चुनी हुई सरकार नहीं होती तो अकाउंटेबिलिटी नहीं होती, जवाबदेही नहीं होती। जब जवाबदेही नहीं होती तो क्वालिटी ऑफ वर्क एंड क्वांटिटी ऑफ वर्क उतना नहीं हो पाता। मैं जो मौजूदा सरकार यहाँ पे काम कर रही है, मैं उसकी क्रेडिबिलिटी, इंटीग्रिटी पे डाउट ना करते हुए बड़े अदब के साथ कहना चाहूँगा कि जो काम आवाम के चुने हुए नुमाइंदे कर सकते हैं जमहूरियत में, और जमहूरियत भारत जो है ये जमहूरियत की माँ है। इट इज़ नोन एज मदर ऑफ डेमोक्रेसी इन द एंटायर वर्ल्ड। और हमारा अभी प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कहा, अमेरिका में जब स्टेटमेंट दिया, उन्होंने कहा कि हमारे डीएनए में जमहूरियत है। तो हमारे डीएनए में जमहूरियत है तो 2014 से लेके 2023 ख़त्म होने को है, 23 तक इलेक्शन नहीं, लोगों की चुनी हुई सरकार नहीं। मैं कहता हूँ लोगों का एक बेसिक फंडामेंटल राइट जो था वही स्नैच हो गया। जिस तरह से बीजेपी ये कह रही है कि जब आर्टिकल 370 से पहले की बात करें तो तब सिर्फ कश्मीर में डेवलपमेंट की जाती थी। आप खुद भी जम्मू प्रोविंस से ताल्लुक रखते हो, बीजेपी ने बड़े दावे किए क्या आर्टिकल 370 टूटने के बाद हमने जम्मू के लोगों के भी हल निकाले, चाहे वो गुजर बकरवाल कम्युनिटी की बात करें, पीर पंजाल, चनाब खिते की बात करें, तमाम के लिए बहुत वादे किए गए थे। आपको लगता है कि कुछ फर्क पड़ा है इस एरिया में? देखिए, कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो सारे देश के साथ चलती है। आप प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना की बात करेंगे तो वो सारे मुल्क में हो रही है, वो जम्मू कश्मीर में भी उसकी हो रही है। वो उतना ही कुपवाड़ा में काम हो रहा है जितना पुंछ में हो रहा है, जितना कठुआ में हो रहा है, उतना बारामूला में हो रहा है। ये पहले भी इतना ही होता था, आज को इसमें कोई नया चीज़, नई बदलाव नहीं दिखाई दे रहा। रही बात मेजर चीज़ों की कि अगर हम ये कहें कि डेवलपमेंट के एतबार से हमारे जम्मू कश्मीर की पावर जनरेशन की जो कैपेसिटी है वो तकरीबन 20,000 मेगावाट के करीब है। अभी तक हम जम्मू कश्मीर में सिर्फ 1600 या 2000 मेगावाट ही बिजली जो है वो हार्नेस कर रहे हैं, जो पैदा कर रहे हैं, और वो भी नॉर्दर्न ग्रिड को जाती है। क्या हमने 4 साल में कोई नया पावर स्टेशन एस्टेब्लिश किया जम्मू कश्मीर में? क्या नया
कोई हमने ग्रिड इस्टेब्लिश किया? क्या जम्मू कश्मीर में हमने कोई नया, मतलब ऐसा क्या चीज देखने को है जो इन 4 सालों में शुरू हुआ हो और मुकम्मल हुआ हो या कहीं पाए तकमील तक पहुंचने वाला? ये तमाम वही प्रोजेक्ट हैं जो 2018 से पहले अप्रूव्ड थे, जो 2018 से पहले चल रहे थे। चाहे वो जम्मू पुंछ जो हाईवे का काम है वो तो 2018 से पहले का अप्रूव्ड काम है। 2016-17 में पीएम पैकेज में ये काम आया था, जिस वक्त प्राइम मिनिस्टर साहब यहाँ पे उधमपुर में और चंद्रकोट में जलसा किया था और श्रीनगर में जलसा किया था। ये पीएम पैकेज जब दिया गया था, ये उस पीएम पैकेज का हिस्सा है। मुगल रोड पे क्या टनल बन गया, क्या नया क्या हुआ? नई सिर्फ डिलिमिटेशन कमीशन हुई है और उसके अलावा कुछ भी नहीं हुआ। इलेक्शन नहीं हुए, ना इलेक्शन हो रहे हैं, ना कहीं नियर फ्यूचर में इलेक्शन देख रहे हैं। अगर हम ये समझें कि जम्मू कश्मीर में असेंबलियों का नियामल बदल, असेंबलियों का मुतबादल अगर हमारे पंचायतें हैं, तो फिर मैं समझूंगा कि इससे बड़ी बदकिस्मती की बात ही कोई नहीं है। कि आप ये कहेंगे कि हमने 30,000 नुमाइंदे बनाए हैं, वो भी एक हेलो इंस्टीट्यूशंस है, और वो क्या एडमिनिस्ट्रेशन को अकाउंटेबल बना सकते हैं? क्या एडमिनिस्ट्रेशन उनके सामने अकाउंटेबल होती है कहीं? मुझे नहीं लगता। सर, आपने इलेक्शन की बात की, बाकी जितनी भी दीगर पॉलिटिकल पार्टी हैं, कांग्रेस की बात करें, वो अक्सर इल्जाम लगाती है कि बीजेपी ने जमहूरियत का जो है जनाजा निकाल दिया। काफी अरसे से इलेक्शन नहीं करवा रहे हो। जब आप बीजेपी के लीडरों की स्टेटमेंट सुनोगे, वो अक्सर ये कहते हैं कि हमारे हाथ में है नहीं इलेक्शन करवाना इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के हाथ में है। तो आप इन तमाम चीजों को कैसे देखते हो? देखिए, इलेक्शन किसको करवाना है ये सबको पता है, ये बीजेपी की लीडरशिप को भी पता है, ये तमाम पॉलिटिकल लीडर को भी पता है, ये तमाम एस्टेब्लिशमेंट को भी पता है। कहने को जो मर्जी कोई कुछ कहता रहे, लेकिन ये पता सबको है कि इलेक्शन किसको करवाना और कौन इलेक्शन नहीं करवा रहा। तो क्या लगता है, कोई आगे फ्यूचर में दिख रहे हैं आपको आसपास में क्या इलेक्शन होने वाले हैं? मुझे नियर फ्यूचर में इलेक्शन विजिबल दिखाई नहीं दे रहे हैं। मुझे लगता है कि ये अभी इस सिस्टम को ऐसे ही चलाएंगे और जितना देर करेंगे, जितनी ताकीर करेंगे, मुझे लगता है कि अवाम में और सरकार के दरमियान में और गैप बढ़ता जा रहा है। सिस्टम में और लोगों में बहुत दूरियां पैदा हो रही हैं, और ये दूरियां जो हैं ये किसी भी लिहाज से हम सब के लिए अच्छा नहीं है। सर, इस वक्त बात करें जम्मू कश्मीर की ही नहीं बल्कि बाकी जो इंडिया की दीगर तमाम पॉलिटिकल पार्टी हैं, चाहे वो नेशनल हो, रीजनल हो, तमाम पॉलिटिकल पार्टी एकजुट हो चुकी हैं। उन तमाम लोगों का ये दावा है कि अब मिलकर बीजेपी को हराना है। आपको क्या लगता है 24 में बीजेपी को यहाँ पे सामने से टक्कर दी जाएगी या फिर वन साइडेड मेजोरिटी के साथ बीजेपी वापस से सत्ता में आ जाएगी? देखिए, अभी चीजें जो है वो शेप अप हो रही हैं। अभी इतना ये प्री मैच्योर है अभी कहना कि बीजेपी को हटा दिया जाएगा। बीजेपी एक काफ़ी स्ट्रांग फोर्स है कंट्री में, और मुझे लगता है कि बीजेपी को हराना इतना आसान काम नहीं है। ये अब रीजनल लेवल पे पॉलिटिकल पार्टीज का किस हद तक ये जो इंडिया अलायंस बना है ये कामयाब होता है। अलायंस ऊपर के लेवल पे बनते हैं, उसका परकुलेट होके ग्राउंड पे कितना वर्कर टू वर्कर कंटेक्ट कितना बनेगा, वोटर टू वोटर कंटेक्ट कितना बनेगा, उनका अलायंस कितना सक्सेसफुल रहता है, ये मैटर करेगा। एंड इट्स वेरी प्री मैच्योर टू कमेंट के किसकी सरकार बनेगी, अभी ये कहना मुश्किल है। सर, हरियाणा को देखा जाए, हरियाणा में बहुत ज़्यादा टेंस माहौल है, तो उस तमाम मसले को आप किस तरह से देखते हो? देखिए, मैं एक बात कहना चाहूँगा सिंपल सी, कि ये मुल्क जो चलता है ये संविधान पे चलता है। जो भी सत्ता की कुर्सी पे बैठता है, गद्दी पे बैठता है, उसकी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी कोई भी हो, लेकिन राज धर्म उसका कर्तव्य होता है, उसका राज धर्म को निभाना चाहिए। और हमारे लिए बेसिक चीज जो है, जब हम कुर्सी पे बैठते हैं तो हमारे लिए सबसे पवित्र अगर कोई चीज होती है तो वो हमारा संविधान होता है, कॉन्स्टिट्यूशन होता है। और हमें ये यकीनी बनाना चाहिए जो कुर्सियों पे बैठे हुए लोग हों कि किसी फिरका के साथ, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो क्रिश्चियन हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो कोई भी तबका का तल्लुक रखने वाले लोग हों, किसी तबका के साथ नाइंसाफी ना हो, बल्कि हर आदमी को इतनी ही बिलोंगिंग अपने देश के साथ होनी चाहिए
जितने किसी एक तबका के लोगों को है उतनी बिलोंगिंग सबके लिए सबको होनी चाहिए। और ये मुल्क सबकी कुर्बानियों से बना है। ये मुल्क के लिए यहाँ सिख ने भी कुर्बानी दी, यहाँ के हिंदू ने भी कुर्बानी दी, यहाँ के मुसलमान ने भी कुर्बानी दी, यहाँ के क्रिश्चियन ने भी कुर्बानी दी और अपने जवानी अपने बुजुर्गों का सहारा मतलब जाके फांसी के फंदे पर लटक के इस देश को कहाँ भूलोगे आप अशफाकुल्लाह की कुर्बानी को, कहाँ भूलोगे आप सुभाष चंद्र बोस की कुर्बानी को, कहाँ भूलोगे आप राजगुरु की कुर्बानी को। उन लोगों ने अपनी जानें दी है, ये दिन देखने के लिए तो नहीं दिए थे। इबादतें करने के लिए हमें जिसको इबादत करनी है वो अपने घर में भी इबादत करता है, जिसको इबादत नहीं करनी होती उसके घर के चारों साइडों पे आप मस्जिद या मंदिर तामीर कर तो उसने वहाँ भी नहीं करनी। तो लिहाजा इन चीज़ों को पॉलिटिकल मोटिव के लिए इस्तेमाल करके इस डाइवर्सिटी को ख़राब करके मुझे नहीं लगता है कि हम कोई लॉन्ग टर्म बेनिफिट ले पाएंगे। शॉर्ट टर्म बेनिफिट हो सकता है लेकिन लॉन्ग टर्म बेनिफिट नहीं हो सकता। जिस तरीके से नू का इंसिडेंट हुआ, किसी भी मतलब हमने तो बचपन से एक चीज़ देखा है कि जब हिंदुओं का कोई त्यौहार होता, रामनवमी का जुलूस निकलता था तो हमारे लोग फूल मालाएं लेके सड़क में होते थे, उन पे फूल बरसाया करते थे। जब मुहर्रम का जुलूस निकल रहा था लोग हिंदू धर्म के लोग, सिख धर्म के लोगों को पानी पिलाने के लिए शबीले लगाया करते थे। हमने तो वो दौर देखा है। हमने ईद मिलाद नबी का जुलूस निकलता था तो मैंने अपने हिंदू बहनों को जुलूस पे फूल बरसाते हुए देखा है। आज हम क्या माहौल देख रहे हैं, ये बदकिस्मती की बात है। और मैं एक बात कहना चाहूँगा कि इस मुल्क की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ यहाँ की डाइवर्सिटी है, यही हमारी ताकत है। यहाँ का हिंदू, यहाँ का मुसलमान, यहाँ का सिख, यहाँ का क्रिश्चियन जो इस मुल्क की बुनियाद में, इसकी तामीर में हर रोज़ अपना रोल प्ले करता है। आज ये मुल्क न्यूक्लियर कंट्री है लेकिन इस मुल्क का जो न्यूक्लियर एटम बॉम्ब है वो अब्दुल कलाम ने बनाया। तो अब ये चीज़ें क्यों भूल जाते हैं कि ये मुल्क उतना ही यहाँ के हिंदू का है, उतना ही यहाँ के मुसलमान का है, उतना ही सिख का है, उतना ही क्रिश्चियन का है, ये सबको है। और हम इस डाइवर्सिटी को तबाह नहीं करना चाहिए किसी को भी। मेरी यही सबसे अपील है कि हमें उन्हीं दिनों को लौटाना चाहिए वापस जो एक प्यार मोहब्बत के दिन थे और उसी में हम सबकी बेहतरी है। देखिए हमारा फ्यूचर इसी मुल्क के साथ है। आज हमें झगड़ा हो सकता है, लड़ाई हो सकती है, 10 चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन आवर फ्यूचर रेस्ट विद इट्स कंट्री, विद इट्स आवर स्ट्रेंथ जो है हमारे इस मुल्क का। जितना हम दुनिया में जाते हैं बाहर, हम ना हिंदू के नाम से पहचाने जाते हैं ना मुसलमान के नाम से पहचाने जाते हैं, हम भारतीय के नाम से, हिंदुस्तानी के नाम से पहचाने जाते हैं। तो कहीं ना कहीं हम अपने उस जो आइडेंटिटी है उसको खराब ना करें। सर एक आखिरी सवाल आपसे रहेगा, क्या उम्मीद है 370 वापस जम्मू कश्मीर में आ सकता है? देखिए मैटर सब जुडिस है, सुप्रीम कोर्ट में है और सुप्रीम कोर्ट हर दिन इसको रेगुलर बेसिस पे सुन रहा है। अभी तो एक पार्टी का पॉइंट ऑफ व्यू प्रेजेंट किया जा रहा है, लेट अस सी दूसरी पार्टी का पॉइंट ऑफ व्यू क्या आता है। तो लेट्स होप फॉर द बेस्ट कि लोगों की एस्पिरेशंस के मुताबिक और कानून की बालादस्ती के मुताबिक फैसला सामने